बढ़ा हुआ वज़न बीमारियों को दावत देता है। वेट लॉस जो है हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और क्या करें उसके लिए कोई मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस 2 ड्रिंक आपको बता रही हूँ जो कि इंस्टेंट आपके वज़न में कमी लाएँगे। आपका जितना भी वज़न बढ़ा हुआ है उसे नॉर्मल ले आएँगे और साथ में आपको कुछ ऐसी टिप्स दूँगी जो आपको डेली लाइफ़ में बहुत काम आएँगी। वीडियो स्किप किए बिना मुकम्मल देखेंगे तो बहुत सारी नई बातों का पता चलेगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूँ अस्मा अजीज़ और आपके लिए लाई हूँ कमाल की रेमेडी जो कि आपको बहुत फ़ायदा देने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि जो हमारा बढ़ा हुआ वज़न है ना उसे हम सिर्फ खुराक से कंट्रोल करें ना तो वो ना तो हमें वीकनेस होती है और ना ही हम बुरे लगते हैं, ना हमारी स्किन लूज़ होती है और साथ में थोड़ी बहुत एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। तो हमारा जो फर्स्ट ड्रिंक है, पहला ड्रिंक बनाने के लिए 1 इंच अदरक का टुकड़ा लेके तो उसे ग्रेट कर ले। तो उसे ग्रेट करने के बाद जो है ना हमें एक लेमन की ज़रूरत पड़ेगी। हमने वो ड्रिंक बनाना है जो हमारे जिस्म से जहरीले मादों को निकाल दे, जो हमारी स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो लाए, हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइट और लाइट और गोरी चिट्टी भी हो जाए और हमारा वज़न भी कम हो जाए और हमारी सेहत पे ऑल ओवर बहुत अच्छे इसके असरात हों। तो इसके बाद जो है ना अदरक को ग्रेट कर लिया है तो अब एक लेमन का जूस निकाल लेना है। उसके बाद हमने लेमन को वॉश करके तो इसका छिलका भी इस्तेमाल करना है अपने ड्रिंक में। एक साफ़ सुथरे पैन में 1 गिलास पानी ले लें, उसमें आपने एक लीमू का छिलका डाल देना है। उसके बाद जो हमने अदरक ग्रेट किया है ना वो शामिल कर लेंगे और साथ में कुछ हम ऐसे मसाले इस्तेमाल करेंगे जो हमारे जिस्म से जितने भी जहरीले मादे हैं उन्हें निकालेंगे और हमारे मेटाबॉलिज्म को तेज़ करेंगे और हमारी सेहत को बहुत ज़बरदस्त रखते हुए हमारे रंग को भी गोरा करेंगे और स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो आएगा और हमारा जो बढ़ा हुआ वज़न है वो नॉर्मल हो जाएगा और बहुत जल्दी जो है ना हमारा वज़न कम हो जाएगा। तो इसमें हमने ना 1/2 चम्मच के करीब ज़ीरा शामिल करना है और इतनी ही मिकदार में जो है ना वो सौंफ शामिल करनी है। तो ये चीज़ें इस पैन में डाल के तो इन्हें 2-3 बॉयल लेके आने और उसके बाद इसे छान के ग्लास में डाल लेना है। और ये इतना मज़े का भी बनता है और ये खाली पेट लेंगे तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, उसे लेना भी खाली पेट ही है। उसके बाद इस जूस में जो हमने अभी बनाया है, ड्रिंक बनाया है, उसमें हमने जो लेमन निचोड़ा था ना उसका जूस वो हमने इसमें शामिल कर देना है। ये जूस हम शामिल करें, उसका छिलका हम पहले ही इस ड्रिंक में शामिल कर चुके हैं। अब ये ड्रिंक हमने अर्ली मॉर्निंग पीना है, सुबह खाली पेट। उसके बाद ये हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। कोई भी नाश्ता आपने करना है तो उससे 1 घंटा पहले आपने ये वाला ड्रिंक पीना है। आपको इसके फ़ायदे का तब पता चलेगा जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे। तो उसके बाद हमने एक और ड्रिंक रेडी करना है जो हमने लंच में लेना है, दोपहर को लेना है, ज़ोहर की नमाज के बाद लेना है। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये आपके रंग को गोरा करेगा ये वाला ड्रिंक, ये आपकी स्किन को साफ़ करेगा, पिगमेंटेशन है तो उसे ख़त्म करेगा और इसके साथ साथ आपके वज़न को बहुत तेज़ी से कंट्रोल करेगा। बस ये आपने साथ में करना है कि कोई भी ऑयली चीज़ नहीं लेनी, फ्राइज़ या बाज़ारी चीज़ें नहीं खानी, ख़ास तौर पे चटपटी चीज़ें और फास्ट फूड जो है उससे दूर रहना है। घर की बनी हुई चीज़ें, सादा सी सालन रोटी खाएं। दाल बनी है तो उसमें बहुत कम घी डालें। इसके अलावा ना पराठा बिल्कुल नहीं खाना। तो ये वाला जो ड्रिंक है ना ये एक मैजिक है, मैजिकल ड्रिंक है जो आपके रंग को गोरा करता है, स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोई बनाता है। इसके अलावा आपके वज़न को कम करता है। तो इसमें हमने क्या नोट कर लें। इसमें हमने हाफ चुकंदर शामिल किया है, एक आधी गाजर शामिल की है, आधा कीनू है, एक फुल जो है ना इसमें हमने लीमू शामिल किया है और थोड़ा सा बिल्कुल टुकड़ा जो है ना वो अदरक का शामिल किया है। और ये सारी चीज़ें इस तरीके से काट के तो आपने ब्लेंडर जग में डाल लेनी है। उसमें आपने हाफ गिलास पानी शामिल करना है और इसे अच्छी तरह ग्राइंड कर लेना है। जब ये चीज़ें ग्राइंड हो जाएंगी तो आपने इसे छलनी से छान के तो जूस जो है ना आपने उसे पी लेना है। और ये इतना को मैजिकल और इतना मज़े का टेस्टी जूस है जो कि आपको ना सिर्फ आपको ये अच्छा जायका देगा, साथ में जो है ना आपके जिस्म पे बहुत अच्छे असरात करेगा। 15 दिन आपने इस जूस को इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपने रिजल्ट्स देखने हैं कि कितने मैजिकल रिजल्ट्स जो है ना वो आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको थोड़ी सी भी मेरी कोई बात अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, प्यारा सा कमेंट दें कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।